हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आयुष मंत्रालय द्वारा जो निर्देश दिए गए हैं उसके बाद लगभग सभी घरों में काढ़ा पीने के महत्व को तो अब जान ही गए होंगे। कोविड-19 से बचने का यह एक महत्वपूर्ण उपाय है। तो आज मैं आयुष मंत्रालय द्वारा बताए गए काढ़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस काढ़े को पीने से आपकी इम्यूनिटी पावर यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। इस काढ़े को पीने से आप सर्दी खांसी बुख से बचे रहेंगे। वैसे तो अभी बारिश का मौसम है तो सर्दी खांसी बुखार आने का डर बना रहता है। इससे बचने के लिए ही हमें काढ़ा पीना है, पूरे परिवार को पिलाना है और हर तरह के संक्रमण से बचाना है। इसके लिए यहाँ पर 3 गिलास हमें पानी लेना है। 3 गिलास पानी ले लेंगे और इसे सस्पेन में डालेंगे गर्म होने के लिए। 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ करके पानी में डालना है। 2 तेजपात डालना है। 1 टीस्पून साबुत धनिया डालना है। 5 लौंग, 11 दाने काली मिर्च जिसे थोड़ा सा कूट कर दरदरा करके डालना है। 2 छोटी इलायची हरी इलायची और 1 बड़ी इलायची जिसे कूट कर तोड़ कर हमें डालना है इसमें। अदरक का टुकड़ा 1 इंच के कद्दूकस करके डालना है। हल्दी, मैं यहाँ पर कच्ची हल्दी यूज कर रही हूँ। ये देखिए कच्ची हल्दी है। अगर यह आपके पास न हो तो आप हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं। कच्ची हल्दी को मैंने यहाँ पर कद्दूकस करके डाला है। और तुलसी का पत्ता बहुत ही मस्ट है इसमें। तुलसी के पत्ते मैं यहाँ पर 11 धो करके पानी से फिर छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ करके डाल रही हूँ। तो इस तरह से सभी सामग्री को डाल देंगे और उबलने देंगे। जब इसमें 2-3 उबाल आ जाएगा तब हम इसे ढक देंगे और गैस को लो मीडियम फ्लेम कर देंगे और इसे 15 मिनट तक उबलने देंगे। जब यह 15 मिनट उबल जाएगा उसके बाद इसमें गुड़ डालेंगे, जगरी। यहाँ पर 2 बड़े चम्मच के आसपास मैं जगरी डालूंगी। अगर कोई शुगर वाले हों या मीठा अवॉइड करते हैं तो वो जगरी न डालें और काला नमक डाल करके थोड़ा सा लेमन जूस डाल करके पी सकते हैं। तब भी काढ़ा उतना ही स्वादिष्ट उतना ही पावरफुल होगा। जो लोग नींबू से भी परहेज करते हैं वो इसमें 2-4 बूंद देसी घी के डाल करके पी सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है यह काढ़ा। यह काढ़ा पीने के बाद आप रियली चाय पीना भूल जाएंगे और स्वास्थ्य का बेनिफिट जो होगा वो तो कहने की क्या बात है। इस तरह से बन जाने के बाद हम काढ़ा को छान लेंगे और गरम गरम ही पिलाना है। इस तरह से काढ़ा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। मैं नेक्स्ट वीडियो में काढ़ा का पाउडर वाला रेसिपी लेकर आऊँगी जिसे आप एक बार बना करके 2-3 महीने तक यूज कर सकते हैं। सो एवरीवन, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर तो बनता है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स।